हेलो एवरीवन। तो आज हम लेके आए हैं ये फ्लो का वेव मैट्रेस और इस पे लिखा है स्लीप कैप्सूल। तो इसको आज मैं अपने बेड पे लगाने वाली हूँ। ये बिल्कुल कॉम्पैक्ट आता है और इसको जब हम खोलते हैं तो ये प्रॉपर एक मैट्रेस की तरह बन जाता है। मुझे ये मैट्रेस काफ़ी अच्छा लगा। वैसे मैंने अभी एक ही दिन ये ट्राई किया है, बट मुझे काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी डिफरेंस है दूसरे मैट्रेस से इसमें। ये मैट्रेस है वेव और मुझे ये बहुत अच्छा लगा है। एंड गो विद द फ्लो।